Hello दोस्तों, what's up guys, अस्सलाम वालेकुम. This is Jumeirah Mansoori. We are now in Dubai Mall and just this waterfall area. क्या करो? दुबई मॉल के अंदर वाटरफॉल है. ये देखने से ऐसा लगता है, इसको कंटिन्यू देखेंगे जैसा लग रहा है अपन खुद गिर रहे हैं. और कितनी अच्छी बेहतरीन पिक्चर आती है इसमें. आज पूरा हम लोग दुबई मॉल के अंदर जो मेन पॉइंट है वो घुमाएंगे. और बहुत देखने ऐसी जगह है यहाँ पे. बस काफ़ी सारे मेहमान लोग भी हैं. तौसीब है, सामरीन है. पब्लिक एरिया. यहाँ पे फ़ोटो खींचने वाले भी है. ये एरिया शो जस्ट फोटो. हाउ मच वन फोटो? This one sir probably 75, this one 30 dirham. 30 dirham. एक फ़ोटो की कीमत है 30 रुपया. अगर यहाँ पे जो बड़े कैमरे से फ़ोटो निकालेंगे, प्रोफेशनल कैमरे से, और एक का 75 रुपया है. 75 दिरहम एक होता है. ऑलमोस्ट 1500 इंडियन मनी होता है वो.